NIT Warangal, one of the best institute for the placement point of view, and this year the placements are quite impressive as compared to the last year, because more than 75 companies are allowed to the MSc student, and this year 34 plus students are got placed from the both the department scientific computing and applied mathematics, and still the placements are going on. So in this episode of the placement top 2, I am going to talking with the two students of the NIT Warangal. The Kirti, she is from the department of the applied mathematics, and also he is the DPPC department placement coordinator. So she will explain everything about the hiring procedure of the NIT Warangal and more about the companies, how they call, everything she will going to explain. And other side is Raman from the department of the scientific computing, so he will explain of how the course structure of the NIT Warangal helpful for the placement point of view, also the applied. And more interesting is that NIT Warangal course is very impressive because they introduce the course like the C++, Java, Python, that no one other institute produce this type of the courses. And we will also talk on so many other topics that are helpful for you. Kirti is placed in the Citibank and Amar is placed in the ICICI Bank. And if you guys have any query related to any college, any courses, then please put in the comment section so can I discuss in my upcoming videos. Okay. सो कीर्ति जो मतलब डीपीपीसी को डिपार्टमेंट प्लेसमेंट कोऑर्डिनेटर एट एनआईटी वारंगल मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट से, तो तुम्हारा कैसा क्या रहता है, मतलब कि क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम्हारी डीपीपीसी की, थोड़ा सा उसके बारे में. लाइक सी, देयर इज अ सिलेक्शन प्रोसीजर जिससे कुछ 30 से 35 बच्चे पूरे कॉलेज से सेलेक्ट होते हैं फॉर दिस पोस्ट, और उनकी पूरी टीम बनती है. हर ब्रांच से कोई ना कोई रिप्रेजेंटेटिव होता है, कोई ना कोई होता है, और 30-35 कैंडिडेट्स मतलब टोटल टीम होती है, और उनके ऊपर एक हेड होता है जो कोई टीचर होते हैं, जो कोई प्रोफेसर होते हैं, और वो उस पूरी टीम को मैनेज करते हैं. हर जो टीम मेंबर है उसके पास कुछ कंपनीज होती हैं जो किस तरीके से दी जाती हैं उसको, और वो उस कंपनी से डील करना उस पर्सन का काम है, उस टीम मेंबर का काम है. तो वो टीम मेंबर उस कंपनी को इनवाइट भेजेगा थ्रू द ऑफिशियल मेल आईडी, and then get the information about what are the eligibility criteria, what are the demands, what is the JD, job JD means job description, what are the details that what are the things, their demands that they want from our college, and then according to that we arrange a placement drive for about what do they need. And also hum unse jo eligibility criteria fulfill karate hain to usse hum dekhte hain, maan lo ki job description dekh ke hame lag raha hai ki is profile ke liye koi aur branch bhi suitable hai jisko inhone eligible nahi banaya hai, to hum us company ke HR se ya companies se baat karke ye matlab humko convince karte hain ki आप प्लीज इस कंपनी को, इस ब्रांच को भी अलाउ करें, इस ब्रांच को भी देखें, ये ब्रांच जो है इसका कोर स्ट्रक्चर बहुत ज्यादा सिमिलर है आपकी डिमांड से, तो आप इसको भी अलाउ करें. अगर वो कंपनी कन्विंस हो जाती है तो वो ब्रांच भी अलाउड हो गई. इस तरीके से हम काम करते हैं. और फिर उसके बाद पूरा ऑनलाइन टेस्ट प्रोसीजर, इंटरव्यू, सिलेक्शन, ऑफर लेटर सेंडिंग, इन्विटेशन, मीन सब कुछ, ये सब कुछ ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट कोऑर्डिनेटर का काम होता है. इवन रिस्पॉन्सेज कलेक्ट करना फ्रॉम द स्टूडेंट्स, लाइक कितने कौन से किस किस को रिस्पॉन्ड करने, गूगल फॉर्म के थ्रू, ये आल्सो ये सारा काम ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट कोऑर्डिनेटर करता है. ओके, बाकी एक क्वेश्चन और था तुमसे मेरा, कि जैसे कि अपने पास किसी स्टूडेंट का एक कंपनी में प्लेसमेंट हो जाता है, तो उसके पास चांस रहते हैं कि वो दूसरी कंपनी में बैठे वापस? नहीं, बिल्कुल नहीं. कोई भी बच्चा एक बार प्लेस हो गया है तो दोबारा प्लेसमेंट नहीं हो सकता, कोई भी तो नहीं. लेकिन मतलब बीटेक में ये चीज है कि अगर 90% बैच प्लेस्ड है तो उनकी डबल प्लेसमेंट शुरू हो जाती है. डबल प्लेसमेंट वहां पॉसिबल है, बट या एमएससी, एमसीए, एमटेक इन लोग के लिए नहीं होती है डबल प्लेसमेंट, नहीं बैठ सकते अपार्ट फ्रॉम पीएसयूज में बैठ सकते हैं. हां हां, तो पीएसयू तो बस उनके लिए रहता है, एमटेक के लिए जाता है, बाकी अपने भी कुछ अपने क्यों बीटेक हमारे यहां भी आया था एक पीएसयू जो हमारे लिए आया था एमएससी के लिए, लेकिन वो टीचिंग प्रोफाइल, या टीचिंग प्रोफाइल के लिए आप कह नहीं सकते. बहुत सारे पीएसयूज टीचिंग प्रोफाइल के लिए भी आते हैं. हां हां, ऑब्वियसली. कीर्ति, अभी मतलब जैसे कि एनआईटी वारंगल के जो प्लेसमेंट जो प्रोसीजर रहता है उसके बारे में थोड़ा बताओ कि कब से क्या स्टार्ट हो जाता है और कितने क्या इस बार कंपनी जनरली अलाउड कराता है. प्लेसमेंट प्रोसीजर तो अराउंड देखो अगस्त से स्टार्ट हो जाता है, कंपनीज आने लग जाती हैं अगस्त से. लेकिन अगर आप पूछ रहे हैं, मीन्स ब्रांच वाइज पूछ रहे हैं, तो हाँ, अगर आप एमएससी की बात कर रहे हैं तो एमएससी की प्लेसमेंट अगस्त से कंपनीज आना शुरू होंगी, सितंबर अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगी प्लेसमेंट्स होना. ओके, और प्रोसीजर या अगस्त में स्टार्ट. ठीक है ठीक है, तो लगा इस बार कुछ एप्रोक्सीमेट आईडिया कितने के कंपनी अभी आई थी इस बार एमएससी को अलाउ करा था? या अराउंड 77 कंपनीज का स्टैट्स है हमारे पास पूरा, जो इस साल आई थी हमारी
मैथ्स डिपार्टमेंट को जिसने अलाउ किया है, जिसमें हम लोग बैठे हैं 77. दिस ईयर 77 में से 20 कंपनीज होंगी एनालिस्ट प्रोफाइल के लिए, सॉरी सॉफ्टवेयर प्रोफाइल के लिए 20, और 30-40 होंगी एनालिस्ट प्रोफाइल के लिए और बाकी टीचिंग कंपनीज के लिए 10-12 टीचिंग कंपनीज. मतलब लास्ट ईयर से कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटी भी मिली और ज्यादा और प्लेसमेंट भी कहीं ना कहीं ज्यादा हुए. नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा रमन तुमसे है कि तुम्हारा जो कोर्स करिकुलम है साइंटिफिक कंप्यूटिंग का, उसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करो कि कैसे क्या है, और बाकी वो जो कोर्स है वो क्या प्लेसमेंट में हेल्पफुल रहता है स्टूडेंट के लिए या फिर उनको कहीं ना कहीं अलग से ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है. जो मैथमेटिक्स एंड साइंटिफिक कंप्यूटिंग का कोर्स करिकुलम है, मतलब दो ही स्ट्रीम्स है ना, लाइक अप्लाइड मैथमेटिक्स और साइंटिफिक कंप्यूटिंग. तो दोनों के करिकुलम्स को अगर कंपेयर किया जाए तो साइंटिफिक कंप्यूटिंग का करिकुलम ऑब्वियसली प्लेसमेंट में हेल्प करता है, बिकॉज हमें फर्स्ट सेमेस्टर में पाइथन, सेकेंड में C++ ये सभी चीज़ें सिखाई जाती है, और उसी के रिस्पेक्ट में अगर कंपेयर करें अप्लाइड मैथमेटिक्स का करिकुलम, तो इनको अप्लाइड के सब्जेक्ट्स जैसे ज़्यादा फोकस थ्योरी वाले सब्जेक्ट्स पे किया जाता है कि मोर ओरिएंटेड टुवर्ड्स टीचिंग समथिंग लाइक दैट, कि बच्चे CSIR NET ये सब एग्जाम्स देंगे, उस हिसाब से करिकुलम इनका डिजाइन किया जाता है. बट फॉर साइंटिफिक कंप्यूटिंग, बिकॉज कंप्यूटर्स के सब्जेक्ट्स होते हैं तो ऑब्वियसली प्लेसमेंट्स पे तो हेल्प होती ही है, लाइक C++ अगर तुम पढ़ रहे हो, जावा पढ़ रहे हो, इस बार जूनियर्स के हमारे जावा है, हमारे टाइम पे C++ था, तो ये सब्जेक्ट डेटा स्ट्रक्चर्स का होता है, एक सब्जेक्ट DA होता है, वो सारे सब्जेक्ट्स SD रोल के लिए बहुत अच्छे हैं, और कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे भी है जो हमारे डेटा एनालिटिक्स की प्रोफाइल के लिए भी सूट करते हैं. तो मोर ओवर कंप्यूटिंग का जो कोर्स करिकुलम है वो प्लेसमेंट के लिए हेल्प करता है, बोथ फॉर डेटा एनालिटिक्स प्रोफाइल एंड SD प्रोफाइल. अब इट डिपेंड्स ऑन यू कि तुम कितना अच्छे से करते हो कोर्स को, मतलब टाइम मैनेजमेंट की मेन चीज है कि अगर तुम कोर्स जो चल रहा है, अगर तुम अभी C++ कर रहे हो बट तुम्हारे उसमें करिकुलम में जावा है, तो तुम्हें दोनों लैंग्वेजेस साथ में पढ़नी पड़ेगी, वो सब चीजें मैनेज करने में थोड़ी दिक्कत आती है स्टूडेंट्स को, बट एनीहाउ लास्ट में फाइनली करिकुलम हेल्प ही करता है प्लेसमेंट के. तो जैसे कि तुमने बताया कि तुम्हारे टाइम पे अभी जैसे कि C++ है और अभी तुम्हारे जूनियर के लिए जावा आया है, तो ये कौन डिसाइड करते हैं, स्टूडेंट के वो डिपेंड रहता है या फिर मतलब कि डिपार्टमेंट ने डिपार्टमेंट ऑप्शन देता है कि इस बार जैसे CSE की कुछ सब्जेक्ट्स ओपन किए गए थे, तो डिपार्टमेंट ने ऑप्शन दिया बच्चों को, उनसे पूछा गया कि आप कौन सा सब्जेक्ट ऑप्ट करना चाहते हो, बच्चे एक गूगल फॉर्म फिल करते हैं, तो गूगल फॉर्म के रिस्पॉन्स के बेसिस पे जैसे जावा के इस बार ज्यादा रिस्पॉन्स आए थे तो फिर जावा सेलेक्ट की गई, ऐसा होता है. लाइक डिपार्टमेंट पूछता है बच्चों से कि आप किस में इंटरेस्टेड हो, क्योंकि इलेक्टिव सब्जेक्ट्स होते हैं, इलेक्टिव सब्जेक्ट्स के लिए बच्चों के पास चॉइस होती है, सो डिपार्टमेंट एक फॉर्म के थ्रू पूछता है कि आप कौन सा सब्जेक्ट लेना प्रेफर करते हो, तो इस बार बच्चों ने जावा प्रेफर किया तो उन्हें जावा मिला है सर. ओके, मतलब ये जो जावा C++ कोर्स रहते हैं फर्स्ट सेम में रहते हैं. हाँ, तो ये फर्स्ट सेम में तुम्हारे इलेक्टिव स्टार्ट हो जाते हैं. हाँ, फर्स्ट सेम में हमें हर सेम में इलेक्टिव चूज करना पड़ता है. ठीक है, फर्स्ट सेम में कितने सब्जेक्ट रहते हैं और कितने इलेक्टिव रहते हैं? फर्स्ट सेम में आई गेस 4 या 5 सब्जेक्ट्स रहते हैं, एक इलेक्टिव रहता है. फर्स्ट और सेकंड सेम में एक इलेक्टिव रहता है, थर्ड सेम में 2 इलेक्टिव है. तो ये मतलब अपने पास जैसे कि इलेक्टिव में चॉइस रहेगी, बाकी जो 4 सब्जेक्ट रहते हैं अपने, जो अपने पास एक इलेक्टिव रहेगा वो अपने पास चॉइस रहेगी, उसके लिए C++ चूज करो या फिर आप जावा चूज करो, राइट? या फिर अदर कुछ भी. जो फिक्स सब्जेक्ट्स भी है ना, जैसे कि फर्स्ट सेम में हमारे 5 फिक्स सब्जेक्ट्स थे, एक इलेक्टिव था. अच्छा, टोटल 6 थे. फिक्स्ड वाले सब्जेक्ट्स में भी सब्जेक्ट्स प्रोफाइल से रिलेटेड ही होते हैं, लाइक जैसे पिछले सेमेस्टर की अगर बात करूं, थर्ड सेमेस्टर में DSA डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम, ये हमारा एक सब्जेक्ट था और ये कंपलसरी था हमें पढ़ना. एक DA सब्जेक्ट था, डिजाइन एनालिसिस ऑफ एल्गोरिथम, ये भी हमें जरूरी था पढ़ना, बिकॉज इसमें टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज वगैरह वगैरह आती है, तो वो भी SD के बहुत हेल्प करती है. ऐसा नहीं कह रहा कि सिर्फ इलेक्टिव्स ही प्लेसमेंट ओरिएंटेड बनाए जाते हैं, जो कंपलसरी सब्जेक्ट्स है ना वो भी प्लेसमेंट ओरिएंटेड रहते हैं, तो इसलिए कंप्यूटिंग का करिकुलम मच बेटर है फ्रॉम प्लेसमेंट व्यू. ओके, बाकी अभी जो थर्ड एंड फोर्थ सेम में मतलब तुम्हारे क्या सब्जेक्ट कम हो जाते हैं, इलेक्टिव बढ़ जाते हैं, राइट?
फोर्थ सेम में कम हो जाता है बिकॉज फोर्थ सेमेस्टर में प्रोजेक्ट आ जाता है, थर्ड सेमेस्टर में कुछ कम नहीं होता, ऐसा कुछ नहीं है। फर्स्ट सेकंड थर्ड सेमेस्टर सेम रहता है, सेम सेमिनार प्रेजेंटेशन होती है। फोर्थ सेमेस्टर में प्रोजेक्ट इंट्रोड्यूस किया गया है जो कि 9 या 10 क्रेडिट्स का है, तो मेन पोर्शन तो वही कवर कर लेता है, उसके बाद दो सब्जेक्ट्स डाले जाते हैं और एक कॉम्प्रिहेंसिव वाइवा रहता है। तो लास्ट सेमेस्टर है उसमें कॉम्प्रिहेंसिव वाइवा ऐड हो गया है और प्रोजेक्ट ऐड हो गया, इसलिए सब्जेक्ट्स काउंट कम हो गया है। ओके, और बाकी मतलब ऐसा कुछ बर्डन तो नहीं रहता है स्टूडेंट के ऊपर, जैसे जनरल लगता है कि यार कि मतलब अपना प्लेसमेंट का या फिर क्लास का देखें मैनेज करें? नहीं, मतलब स्टार्टिंग की अगर इनिशियल डेज की बात करूं, जब फर्स्ट ईयर मतलब हमारा तो ऑनलाइन था तो हमें इतना बर्डन नहीं रहा था बिकॉज रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल रहती थी, कभी क्लास मिस हो गई या कुछ पढ़ रहे हैं कुछ भी है, रिकॉर्डिंग्स का बेनिफिट था। बट फॉर अवर जूनियर्स जैसा हम देखते हैं, वो जूनियर्स कंसल्ट करते हैं तो थोड़ी तो दिक्कत होती है टाइम मैनेज करने में कि प्लेसमेंट का पढ़े या अकेडमिक्स पढ़े, क्योंकि एनआईटी वारंगल में क्या है कि कंटिन्यूअस असेसमेंट होता है, तो आफ्टर अ वीक माइनर मिड एग्जाम ये सब शेड्यूल होते रहते हैं और हर कोई टीचर अलग अलग टाइम पे लेता है। तो मतलब ऐसा होता है कि एक माइनर देके आए, पता लगा दूसरा माइनर इस डेट को है, तो फिर बच्चा वो माइनर मिड यही सब पढ़ता रह जाता है, असाइनमेंट्स भी होते हैं, तो अकेडमिक्स के साथ प्लेसमेंट्स को मैनेज करना थोड़ा डिफिकल्ट है। बट एट द एंड इतना अच्छा प्लेसमेंट स्टैट्स मिलता है, सारे मतलब कोऑर्डिनेटर्स अच्छे से वर्क करते हैं, तो वो सारा कंपनसेट हो जाता है वहां पे। एनआईटी वारंगल में जो आने का रीजन था वो एक फुलफिल हो गया तो चल जाता है। बर्डन तो बहुत रहता है बिकॉज कंटिन्यूअस असेसमेंट है, इतने माइनर्स होते हैं, एंड एग्जाम, मतलब बहुत प्रेशर रहता है। ओके फाइन, कीर्ति तुम्हारे डिपार्टमेंट के बारे में कुछ बताओगे? सी या अप्लाइड मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट बहुत पहले बना था साइंटिफिक कंप्यूटिंग से पहले, और बेसिकली वो डिपार्टमेंट बना ही, मतलब वो जो कोर्स स्ट्रक्चर है वो बनाया ही इस तरीके से गया है कि बच्चा मैथमेटिक्स में ही इंटरेस्टेड है कि वो जाएगा कि मैथमेटिक्स में पीएचडी करने। तो अगर आप अप्लाइड मैथमेटिक्स करने जा रहे हैं तो यही सोच के जा रहे हैं कि आप पीएचडी करने जा रहे हैं, बट आज का ट्रेंड बदल गया है, अब जिन मतलब बहुत ज्यादा बच्चे प्लेसमेंट ओरिएंटेड अप्लाइड में भी जा रहे हैं, तो इसलिए अब टीचर्स ने फैकल्टीज ने डिपार्टमेंट ने ये डिसाइड किया है कि हाँ कुछ इलेक्टिव्स का बेनिफिट उनको भी दिया जाए, तो जो साइंटिफिक कंप्यूटिंग के इलेक्टिव्स हैं, कुछ इलेक्टिव्स जो उनके पास हैं जो प्लेसमेंट में हेल्प करते हैं वो हमें भी दे दिए जाते हैं, मीन्स हमें भी ऑफर किए जाते हैं, तो इलेक्टिव्स का फायदा हो जाता है। बट जो जो प्लेसमेंट परस्पेक्टिव से आ रहे हैं वो अपार्ट फ्रॉम दैट जो पीएचडी करने के लिए जा रहे हैं उनके लिए अप्लाइड मैथमेटिक्स बेस्ट करिकुलम है, एक्चुअली बेस्ट करिकुलम है, जिस तरीके से वो पढ़ाया जाता है, जिस तरीके से वो डिजाइन है, हर चीज उसमें है। आप नेट का सिलेबस उठा के देख लो, गेट का सिलेबस उठा के देख लो, जो सिलेबस वहां पे एग्जैक्ट सिलेबस अप्लाइड मैथमेटिक्स के कोर्स में है। तो या मोर कंसर्न टुवर्ड्स मीन्स स्टडीज मैथमेटिक्स। ठीक, अप्लाइड मैथमेटिक्स की स्ट्रेंथ कितनी टोटल? 29। ओके 29, और साइंटिफिक आई थिंक ज्यादा होगी ना कि इतना 29, दोनों की 30-30 स्ट्रेंथ है, बट अप्लाइड मैथमेटिक्स में एक स्टूडेंट छोड़ गए और साइंटिफिक कंप्यूटिंग में थी, तो 20। कृति तुम्हारे इसके बारे में बताओगे, तुम्हारा किससे क्या सिटी बैंक का एक्सपीरियंस? सिटी बैंक में जिस दिन मेरी शॉर्टलिस्ट हुई बीइंग द स्पॉक आल्सो फॉर सम अदर कंपनी, मेरी कंपनी थी एक और कंपनी थी, तो वो मैं हैंडल कर रही थी, और उसी दिन मैं बहुत ज्यादा स्टक अप थी, लाइक मेरा इंटरव्यू के लिए यहाँ पे कॉल आ चुका है, मींस नेम आ चुका है, मुझे इंटरव्यू के लिए पढ़ना है, उसके अलावा मेरी कंपनी मुझे उसकी स्पॉक हूँ मैं, उसकी वजह से इतनी परेशानी हो रखी है, मैं पूरा दिन से ऑक्यूपाइड थी, इतने सब उसमें मैंने थोड़ा इंटरव्यू का प्रिपरेशन किया, उस दिन पूरी रात बैठ के, फर्स्ट टाइम मैं 2 से 3 बजे तक उठी हूँ, मैं कभी नहीं उठ सकती इतना पढ़ने के लिए, और नेक्स्ट डे बिल्कुल ऐसे भी की नहीं यार, बिल्कुल बस एक्सपीरियंस के लिए जा रहे हैं इंटरव्यू देने के लिए, तो बस एक्सपीरियंस के लिए जाएंगे और दे देंगे, और उसके बाद ठीक है 2-4 एक्सपीरियंस लेने के बाद हो जाएगा यार प्लेसमेंट, इतनी आसानी से थोड़ी होता है, तो एक्सपीरियंस लेने चलते हैं। तो चले गए अगले दिन एक्सपीरियंस लेने गए, तो फिर यार फर्स्ट राउंड हुआ, मैंने पेरेंट्स को कॉल करके बोला यार नहीं हो रहा, यार नहीं होगा, होगा ही नहीं, कुछ बोला ही नहीं मैंने ढंग से, फिर लेकिन सेकंड राउंड में आ गए, फिर सेकंड राउंड में देखा तो लगा यार थोड़ी बहुत बढ़ गई, थोड़ा बेटर परफॉर्म किया, सेकंड से फिर थर्ड में आ गए, फाइनली हो गया प्लेसमेंट। बट यार मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सी स्किल्स मैटर करती है प्लेसमेंट के लिए, सिर्फ
सिर्फ आपकी वो नहीं मैटर करती है कि आपने क्या स्किल बहुत ज्यादा अर्न करी, स्किल वो सिखा देंगे, उनको जो चीजें चाहिए ना आपके अंदर इनबिल्ट, वो बहुत सारे एक्सट्रीम अलग चीजें भी हैं, तो वो आपके अंदर वो चीजें ढूंढते हैं, तो उन्होंने शायद वो चीजें देखी होगा, वो क्या थोड़ा सा इफेक्ट पड़ा होगा एक्स्ट्रा करिकुलर में, जैसे तुम डीपीपीसी हो ना, उसका भी इफेक्ट पड़ा होगा। हां हां, क्योंकि मैं डीपीपी हूं, ये भी एक मैटर करता है यार, मेरे रिज्यूमे में ये चीज थी, मेरे रिज्यूमे में बेसिकली आप देखोगे ना, स्किल से ज्यादा रिस्पांसिबिलिटीज है, ठीक है, मतलब सही रहा। बाकी एचआर में ऐसा कैसा क्या रहा था, एचआर का इंटरव्यू? HR is just very smooth, कुछ भी नहीं होता है HR में, बस HR आएगा आपसे normal थोड़ी बहुत बात करेगा, basically उनका motive ये होता है पता करने का कि आपकी psychology किस तरीके से काम करती है, क्योंकि चाहे आपके अंदर कुछ भी skills हो, कैसी भी skills उनको चाहिए वो मिल जाए, लेकिन उसके अलावा अगर आपके दिमाग सही नहीं है तो आप कंपनी में जाकर कुछ भी कर सकते हो। अगर आप मान लो कि आप PhD oriented हो और आप ऐसे ही मजाक के लिए जॉब ले रहे हो, उनके लिए वो मजाक नहीं है। अगर आपने वहां पे जाके ये बोल दिया कि सर मेरा लॉन्ग टर्म गोल स्टडीज है, एकेडमिक्स है, या मैं पीएचडी करने जा रहा हूँ, आपकी बनी बनाई जॉब चली गई, तो बेसिकली ये चीजें होती है एचआर में। हाँ, और ये मैंने पूछा गया है, मैंने सेम डे में 6 इंटरव्यूज दिए, मेरी 2 कंपनीज के इंटरव्यू थे, दोनों में शॉर्टलिस्ट हो गई थी, तो दोनों कंपनीज के पैरेलल इंटरव्यूज दिए दूसरी कंपनी में, एचआर उन्होंने लिटरली मुझसे यही क्वेश्चन पूछा कि आपके लॉन्ग टर्म गोल्स क्या है, मतलब सर एकेडमिक्स तो बिल्कुल नहीं है। हाँ सही है, रमन बहुत हंस रहा है, क्या कुछ मतलब याद आ गया क्या? नहीं, कुछ नहीं है, बट कीर्ति ने एक पॉइंट काफी अच्छा मेंशन किया कि सिर्फ जो आपकी बुकिश नॉलेज है आपकी प्लेसमेंट के लिए, सिर्फ वो मैटर कभी भी नहीं करती। काफी बच्चों को लाइक मुझे भी इवन यही लगता था कि एसडी, लाइक आई वाज प्रिपेयरिंग फॉर एसडी, तो मुझे ये लगता था कि डीएससी में इतना इतना कर लेने से प्लेसमेंट हो जाएगा, या फिर अभी तो ये बाकी है, इसका ये हो गया, लाइक हम एज अ स्टूडेंट ये चीजें सोचते ही हैं, इस बच्चे का तो इतना हो गया, मेरा तो कुछ भी नहीं हुआ, मेरा भी ये टॉपिक पेंडिंग है। तो बुकिश नॉलेज एक हद तक जरूरी है, बट सिर्फ उसी से कुछ नहीं होता। जो एक्स्ट्रा रोल्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपने संभाली हुई है, जिनसे आप सीखे हुए हो, लाइक रोल्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब यही होता है कि आपने अगर एक साल कुछ भी पोस्ट होल्ड किया या कुछ भी काम किया है, तो वो समझते हैं कि अगर इसने काम किया तो उसने बहुत कुछ सीखा भी होगा, लीडरशिप स्किल्स आते हैं, इंग्लिश कम्युनिकेशन अच्छा होता है, और भी काफी चीजें मैटर करती है, तो सिर्फ बुकिश नॉलेज मैटर नहीं करती फॉर प्लेसमेंट्स। ये कीर्ति ने अच्छा पॉइंट मेंशन किया, बिकॉज काफी लोगों को ये लगता है कि मैं इतना इतना पढ़ के बैठा हूँ, मेरा प्लेसमेंट तो सबसे पहले होगा, चाहे उसको कॉन्फिडेंस बोलने का तरीका ना हो सही, कुछ रोल्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, सच में बहुत सी चीजें, उस बुकिश नॉलेज के अलावा भी बहुत कुछ मैटर करता है। आपकी प्रोजेक्ट कितने भी अच्छे हो, बट सिर्फ प्रोजेक्ट से कुछ नहीं होगा, कुछ स्किल भी होनी चाहिए आपके अंदर, जो एचआर ढूंढता है। आप उस प्रोजेक्ट को दिखा कैसे रहे हो, बता कैसे रहे हो? आप मानेंगे नहीं, मैंने कोई प्रोजेक्ट शायद अपने आप से नहीं किया है जो मेरे सीवी में ना है। एक तो बिल्कुल इतना आसान है कि जिसने बेसिक एसक्यूएल सीखी होगी ना, वो पढ़ के बता देगा कि ये क्या है, मतलब इतना बेसिक। बट आप उसको प्रेजेंट कैसे कर रहे हो, आप उसको इतना प्रेजेंट कर दो कि सामने वाला डर जाए कि यार इसको सब आता है, इससे नहीं पूछना मैंने इससे। ये सही है, सही है। मतलब ये माइनर मेजर प्रोजेक्ट्स होते हैं, माइनर प्रोजेक्ट्स भी होते हैं, मेजर भी होते हैं, कुछ बच्चे होते हैं जिनके बहुत मेजर प्रोजेक्ट्स होते हैं, कुछ बच्चे होते हैं जिनके माइनर होते हैं, तो अगर वो सेम कंपनी के लिए अप्लाई करे तो ऐसा जरूरी नहीं है कि मेजर वाला सिलेक्ट हो जाएगा, माइनर वाला रह जाएगा। प्रोजेक्ट वो जब आपसे अपना प्रोजेक्ट पूछेंगे तो आप कैसे प्रेजेंट करते हो, आपको उसका डीप नॉलेज है या नहीं है, वो सब चीजें अच्छे से देखी जाती है, प्रेजेंटेशन मैटर करता है, बिकॉज एट द एंड हमें कंपनीज में कितनी कॉन्फ्रेंसेज अटेंड करनी होगी, कितनी मतलब प्रेजेंटेशन वगैरह देना, और ये सब चीजें ही रहेगी ना, वे प्रेजेंटेशन, वे ऑफ टॉकिंग, सब चीजें मैटर करती है। ऑब्वियसली सही है। बाकी मतलब कि सीपीआई का कोई इफेक्ट पड़ रहा था मतलब तुम्हारे इस बार, जैसे कि हमारे अभी आईआईटी गुवाहाटी में क्या होगी, लास्ट ईयर के कंपेरिजन में लास्ट ईयर लगभग 2-3 स्टूडेंट, मतलब जितने भी स्टूडेंट का प्लेसमेंट होता है, लगभग 22 का प्लेसमेंट हुआ था, सभी का सीपीआई 7+ थे, बट इस बार जो प्लेसमेंट गया उसमें 50% स्टूडेंट के सीपीआई बिलो 7 है,
तो कहीं ना कहीं मतलब जैसे कि 50% स्टूडेंट समझ रहा हूँ, और चार पांच स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके सीपीआई 5 से 6 के बीच में है, तो वो स्टूडेंट भी मतलब बहुत अच्छे परफॉर्म कर गए हैं कि जिनके सीपीआई कम थे। तो ऐसा केस भी क्या एनआईटी वारंगल हुआ है कीर्ति? सीजीपीए का देखो इश्यूज यहाँ पे है, 4-5 बच्चे हैं मेरे ख्याल से जो हमारे बैच में जिनका सीजीपीए बिलो 7 था और वो प्लेसमेंट ओरिएंटेड भी थे, लेकिन वो सफरिंग तो है यार, सफरिंग है बहुत ज्यादा, क्योंकि अगर आपका सीजीपीए बिलो 7 हो गया, आप मान लो कि आप प्लेसमेंट के पूरे प्रोसीजर में का बहुत सारी मतलब अगर 70 कंपनी लाई थी तो आप 50 में से आउट है, लिटरली 50 में से आउट है, और बाकी जो 10 है बाकी जो 10 है ना उनको आपकी सीजीपीए से फर्क नहीं पड़ रहा है, वो आपको इसलिए अलाउ कर रही है क्योंकि अगर वो आपको अलाउ करेंगे तो जो आपका कॉलेज है वो उनको जल्दी बुला रहा है, तो इसलिए आपको लेके नहीं जाना चाहते हो, तो बहुत सी चीजें ऐसी होती है, तो इसलिए सीजीपीए मैटर कर रहा है। हाँ, और लेकिन यहाँ पे मोस्टली सीजीपीए 7+ था, सबको ये चीज डरा दी गई थी पहले ही फर्स्ट सेमेस्टर में कि भैया सीजीपीए बना लेना, 7-7 से ऊपर बना लेना, नहीं तो में नहीं बैठ पाओगे। कई बार आपसे आपकी सीजीपीए ज्यादा भी मांगी जाती है, मान लो बीटेक के लिए कट ऑफ है 6 या 7, तो आपके लिए 7.5 से कम डालेंगे ही नहीं, क्या आप 7.5 कभी आपको बैठे देंगे। ठीक है, तो कुल मिला के मतलब थोड़ा सीपीआई का थोड़ा सा परफॉर्मेंस सुधारना पड़ेगा। हाँ, इसलिए हमारे जूनियर्स को भी ये चीज हमने पहले ही बता दी थी, वो बहुत ज्यादा वर्क कर रहे हैं इस समय सीजीपीए के ऊपर, इवन फर्स्ट सेमेस्टर में उन्होंने बहुत काम किया, बट उनके में कॉम्पिटिशन थोड़ा ज्यादा है इसलिए वो थोड़े ज्यादा परेशान हो रहे हैं। कंपटीशन तो ऑब्वियसली बढ़ता जा रहा है कहीं ना कहीं, वो तो बढ़ता जा रहा है एनआईटी में तो बढ़ता जा रहा है सब जगह, मतलब सही सीन रहा है ना। चलो ठीक है, बढ़िया। अब ना लास्ट कुछ मतलब तुमसे पूछना कि तुमको कुछ तुमने ऐसी कोई मिस्टेक करी है एनआईटी वारंगल में आने के बाद जो तुमको नहीं करना चाहिए थी? मैंने करी है, मुझे लगता है कि मुझे शुरू से एनालिस्ट के लिए प्रोफाइल के लिए तैयारी करनी चाहिए थी। मैंने एनालिस्ट प्रोफाइल की तैयारी नहीं करी थी शुरू से, मैंने एसटी की तैयारी करी थी, बट फिर मुझे रियलाइज हुआ कि एसटी की तैयारी मेरे लिए मींस एसटी का जो रोल है वो मेरे लिए फिट नहीं है, मेरी कप ऑफ टी नहीं है, मुझे ये नहीं करना चाहिए। फिर मैंने ये बहुत ज्यादा लेट जाके चेंज किया, अगर मैंने शायद शुरू में चेंज किया होता तो मैं काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन काफी ज्यादा नॉलेज रख पाती इस चीज पे, इस फील्ड के लिए। बट अब मेरे साथ ये हो गया कि प्लेसमेंट हो गई है तो अब मैं बहुत फ्री हो चुकी हूँ, अब मैं नहीं पढ़ रही हूँ प्लेसमेंट के लिए, मतलब प्लेसमेंट के लिए क्या थोड़ा भी नॉलेज तो गेन करना जरूरी है। तो ये करती, तो जो भी चूज करो उसको फॉलो करो, बहुत सर्च करने के बाद कोई चीज चूज करो। थोड़ा सा टाइम लेकर रमन, तुम्हारी कोई मिस्टेक? नहीं, मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता। तो ठीक था, एसडी के लिए अच्छे से चल रहा था, अभी जैसे मैनेजमेंट ट्रेनी रोल के लिए हुआ है, बट आई एम सेटिस्फाइड विद माय जॉब प्रोफाइल, ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ इश्यूज है, बट आगे का है कि आगे कुछ स्विच करना है या क्या करना है वो भी देखना है, बट ठीक है अभी के लिए इनिशियली ठीक है। ठीक है, तो रमन तुम्हारा कैसा क्या एक्सपीरियंस रहा एनआईटी वारंगल का थोड़ा सा, या फिर कुछ भी हॉस्टल लाइफ? या जो एनआईटी वारंगल का एक्सपीरियंस है वो वेल एंड गुड है मेरे लिए, बिकॉज मेरी ग्रेजुएशन दिल्ली यूनिवर्सिटी से है, उधर मैं पीजी में रहता था, मैंने वो पीजी वाली लाइफ भी जी है और यहाँ पे हॉस्टल वाली लाइफ भी जी रहा हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि हॉस्टल वाली लाइफ मच बेटर देन पीजी वाली लाइफ होती है, दोनों के अपने प्रोज एंड कॉन्स है कहीं ना कहीं, बट एट द एंड हॉस्टल लाइफ इज बेस्ट, अगर आपके साथ अच्छे लोग हैं तो आपको किसी चीज की चिंता नहीं है, आप अच्छे से खुल के एंजॉय कर सकते हो, बहुत मस्ती की है हमने भी, बहुत कुछ कारनामे भी किए हैं। और एक चीज यहाँ पे अभी जैसे प्लेसमेंट से रिलेटेड चल रहा है ना सेशन, तो एक चीज मैं जरूर मेंशन करना चाहूंगा कि अक्सर ऐसा भी होता है, लाइक एनआईटी वारंगल में भी मैंने देखा है कि प्लेसमेंट्स की वजह से कुछ दोस्तों में तकरार आ जाती है, ये भी नहीं होना चाहिए, वैलिड पॉइंट है, लाइक ऐसा होता है। आपने प्लेसमेंट चीज ही ऐसी है ना, आपने भी प्लेसमेंट के टाइम पे अपने फ्रेंड्स में देखा होगा कि कुछ लोग किसी को कुछ नहीं बता रहे, ये मतलब ये बहुत छोटी सी चीजें होती है बट ये मैटर नहीं करती, एट द एंड सभी का प्लेसमेंट हो ही जाना है, सभी अपनी लाइफ में बिजी हो जाएंगे, बट प्लेसमेंट की वजह से तकरार नहीं आनी चाहिए। ये बहुत बेकार हुआ था मेरे साथ, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी उसको मैं बाद में शेयर करूंगा। पर ये सही बात है, जहां पे प्लेसमेंट हो रही है वहां पे ये चीजें होंगी डेफिनेट, थोड़ा तो रहता है। ओके, कीर्ति तुम्हारा कुछ एक्सपीरियंस? बेस्ट मींस लाइक एनआईटी वारंगल का मेरा एक्सपीरियंस बेस्ट था,
बेस्ट एज इन ग्रेजुएशन मेरी भी दिल्ली यूनिवर्सिटी से ही है, बट मैं वहाँ पे अपने घर में ही रहती थी, तो इसलिए मैंने कभी हॉस्टल लाइफ पीजी लाइफ कुछ नहीं देखा, इसलिए मेरे लिए ये लाइफ तो सच में बहुत अच्छी है, फ्रेंड्स बेस्ट है और यहाँ पे मीन्स यार बहुत फ्रीडम होती है। देखो खाना आपको जितना भी खराब मिले लेकिन दोस्त अच्छे होते हैं ना तो ठीक है, चल जाता है, सब चल जाता है। और खाना भी एक टाइम पे आके आप यूज्ड टू हो जाते हो उस चीज के। स्टार्टिंग में जब आए थे तो बहुत दिक्कत हो रही थी कि यार ये कैसा खाना है, बट एक टाइम के बाद आप यूज्ड टू हो जाते हो, फिर ठीक है खाना चलता रहता है, मस्ती चलती रहती है। सही बात। ठीक है तो लास्ट क्वेश्चन तुम दोनों से मेरा कि कुछ सजेशन देना चाहोगे जूनियर्स को आपकी तरफ से? एंजॉय करो यार इतनी जल्दी, मतलब मैंने देखा है यहाँ पे जूनियर्स के आने के पहले वो इतने मींस अभी तुम्हारा एडमिशन हुआ है, अभी नाम आया है लिस्ट में, तुम कॉलेज आए भी नहीं हो और 3 महीने पहले से तुम डीएसए खत्म करके बैठे हो, ये हाल है यहाँ पे बच्चों का। इतने ज्यादा प्लेसमेंट ओरिएंटेड इतना भी नहीं होना था, फिर तुम्हारा इंटरेस्ट मुझे लगता है बाद में लूज हो जाएगा, धीरे धीरे करके तुम लूज कर दोगे या फिर तुम ढीले पड़ जाओगे, तो इसलिए हाँ उस टाइम को लो, अच्छे से सोचो, चीजों को जानने में टाइम लगाओ, चीजें जानने के बाद फिर आगे बढ़ो। ऑब्वियसली सही, थोड़ा सा टाइम लेकर, मतलब ऐसा नहीं कि तो चलो अपने ऊपर लग गया कि यार एनआईटी वारंगल में प्लेसमेंट अच्छे हैं, एसडी के प्लेसमेंट अच्छे थे, एसडी से निकल जाए, पहले खुद का थोड़ा टाइम लो, इंटरेस्ट जगाओ, चीजों को मतलब समझो, और ये भी देखो कि तुम्हें चाहिए भी प्लेसमेंट, कहीं पता चला कि मतलब सिर्फ ऐसे ही मजा आ रहा था, चलो 32 एलपीए देख लिया तो चलो पैसे ही प्लेसमेंट, अपना इंटरेस्ट देखना बहुत जरूरी है, लॉन्ग टर्म गोल देखना बहुत जरूरी है। ठीक है बिल्कुल सही है। रमन मेरा सजेशन लाइक ये है, जैसा मतलब ऐसा सही कह रही कीर्ति कि बच्चों का नेम लिस्ट में बाद में आता है, डीएसए पहले खत्म हो जाता है। जैम का एग्जाम देने के बाद जो गैप है 3-4 महीने का, जिसके बाद कॉलेज ज्वाइन करना है, उसमें बच्चा बैठ नहीं रहा, लाइक हमने तो बहुत मस्ती की थी ज्वाइन करने से पहले वो 3-4 महीने का जो गैप था, बट अभी के जो स्टूडेंट है हमारे भी जो जूनियर्स है वो 3-4 महीने का गैप भी उन्होंने यूटिलाइज किया है, डीएसए वगैरह कर रखा है। बट मैं ये बोलना चाहूंगा अगर एक सजेशन की बात है तो, कि ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ही पढ़े जा रहे हैं और ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल मस्ती कर रहे हो, दोनों में बैलेंस बना के चलो स्टार्टिंग से ही, ताकि बाद में दिक्कत ना आए। अगर स्टार्टिंग में ज्यादा मस्ती कर लोगे तो बाद में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, स्टार्टिंग में ज्यादा मेहनत कर लोगे तो मस्ती भी बाद में बहुत है। Thanks to both Raman and the Kirti for sharing your interesting story about your placement and about your NIT Warangal journey. So thanks to both of you.